रैक लगा रहे हैं। ये यहाँ पर साइड है। कल चोर आया था, ये सबको तोड़ ताड़ के चला गया है। ये लोकल रैक लगा हुआ था। ये कैमरा है, एक दो कैमरा है इधर का, वो अंदर का नोच दिया है। अब हम रैक लगा रहे हैं इसमें डायनेमिक का। इसका मजबूती लॉकर की तरह होता है। जब तोड़ फोड़ हो तो ऐसे नहीं नोच देते, तो देखो कैसे टेढ़ा हो गया। ये चीज़ के लिए ये लगाए हैं और ये केबल लाए हैं। पीछे से भी दिखा देते हैं मजबूती इसके। फास्टनर से लॉक होता है। और सबसे भारी बात है ना, इसका जो लॉक होता है बिना चाबी का खुलता नहीं है। ये हमारे सचिन भैया और ये मैं हूँ, और हमारा साइट चल रहा है जसोला में। ये देखो कैसे अभी काम किया हुआ है। और जब हम काम करेंगे, करने के बाद आपको हम एक छोटा सा क्लिप दिखाएंगे जो हमारा काम कैसा हुआ है।